students, today we are going to learn poem "On My Blackboard I Can Draw." On my blackboard I can draw one little house with one green door, two brown gates that open wide, three red steps that lead inside, four little chimneys painted white, five little windows shining bright, six yellow marigolds straight and tall, growing up against the wall. This poem tells about the thinking and imagination of a child. The child decides to draw a little house on the blackboard. He tells us in the poem what he wants to draw around his house, and he also tells us how many things are there in his house. Now, new words. Gates, barrier used to close an opening in the wall, means darwaje. Example sentences are, first one is, all the school gates get closed at 3 p.m. Second one is, she opened the hostel gate for me. Second word is wide, having a large distance from one side to another, means choda. Example sentences are, first one is, her smile is very wide. Second one is, the road on which we are going to travel is wide. Next new word is, lead, means of access to a particular place. Sahi disha mein bhejna. Example sentences, all roads lead towards the temple. Second one is, laziness will not lead you towards success. Next word is chimney, a glass tube to let the smoke go out of the building. जैसे आपको पिक्चर में दिखाई दे रहा है. एग्जाम्पल सेंटेंसेस, फर्स्ट वन इज, आवर चिमनी हैज स्टॉप्ड वर्किंग. सेकेंड सेंटेंस इज, वी हैव पुट अ न्यू ग्लास चिमनी इन आवर किचन. तो चिमनी का यूज आपने देखा, उसमें से स्मोक निकलता है. नाउ मैरीगोल्ड, अ प्लांट विद येलो फ्लावर्स, मतलब गेंदे का फूल. एग्जाम्पल सेंटेंसेस, मैरीगोल्ड इज माई फेवरेट फ्लावर. अ बी इज बजिंग अराउंड द मैरीगोल्ड फ्लावर. नेक्स्ट वर्ड इज स्ट्रेट, मूविंग इन वन डायरेक्शन ओनली, मीन्स सीधा. एग्जाम्पल सेंटेंसेस, इट वॉज अ स्ट्रेट रोड टूवर्ड्स अवर होम. वॉक स्ट्रेट टू रीच द शॉप. नाउ क्वेश्चन आंसर, हाउ मेनी विंडोज डज द हाउस हैव इन दिस पोएम. इस आंसर इज, द हाउस हैज फाइव लिटिल विंडोज इन द पोएम. कितनी विंडोज है? 5. Next question is, where do the marigolds grow? Answer is, the marigolds grow up against the wall. Complete this work in your English copy. Now say aloud, draw, drain, drip, brown, brain, brick, tree, throw, thread, grow, grapes, grey. Now let us listen. Every room becomes dirty if not clean. Let us clean our classroom while singing this poem. I'm going to sweep the dirt away. I'm going to sweep the dirt away. I am going to sweep the dirt away. I am going to sweep the dirt away. तो हमें हमारा रूम हमेशा क्लीन रखना चाहिए. इसी तरह से हमें अपना क्लासरूम भी क्लीन रखना चाहिए और हमें अपना स्कूल भी क्लीन रखना चाहिए. These are the two rooms of the house. Color them. Based on this activity, complete the paragraphs. अब इस एक्टिविटी में let us write activity है, इसमें आपको ये कंप्लीट करना है पैराग्राफ. This is my room. It has one window. The color of my bed is green. There are how many pictures on the wall? 3. Yes, you are right. There are 3 pictures on the wall. You have to observe this picture and complete this
paragraph. This is a drawing room. It has one window in it. We watch what? Yes, we watch television here. Television means TV. It has dash curtains. It has green colored curtains. It has dash table. देखिए पिक्चर में टेबल आपको देखने कौन सी टेबल है, ये वुडन टेबल है. इट हैज वुडन टेबल. यू हैव टू ऑब्जर्व दिस पिक्चर एंड कंप्लीट दिस सेंटेंसेस. नाउ यूजिंग द पिक्चर्स एज क्लूज फिल इन द ब्लैंक्स. तो पिक्चर को ऑब्जर्व करना है और उनका नेम यहाँ पे आपको लिखना है. ही इज एज बिजी एज अ बी. सेकेंड पिक्चर इज ऑफ स्नेल. राज इज एज स्लो एज अ स्नेल. थर्ड पिक्चर इज ऑफ feathers. This pen is as light as a feather. Fourth picture is of dark night. My hair is as black as dark night. Now ask your friend to keep his mouth wide open. Wide means देखिए किस तरह से मुंह इसने पूरी तरह से खोला हुआ है. सेकेंड पिक्चर यू कैन सी कीप हिज माउथ हाफ शट. तो उसका माउथ जो है वो आधा बंद है और आधा खुला है. थर्ड पिक्चर में कीप हिज माउथ फुल्ली शट. उसका माउथ जो है पूरी तरह से बंद है. दैट इज कॉल्ड फुल्ली शट. नाउ आस्क समवन टू क्लोज द डोर यूजिंग द वर्ड्स वाइड ओपन, हाफ शट एंड फुल्ली शट. The main entrance gate is wide open. Please shut the door while leaving. तो आपको पिक्चर में दिखाई दे रहा है कि जो गेट है वो कैसे एकदम पूरी तरह से ओपन है, वाइड ओपन है. Now you can see in second picture. Please half shut the door of your room at night. तो half shut कैसे होता है, जैसे आपको पिक्चर में दिखाई दे रहा है, आधा बंद और आधा खुला. Now third one. Fully shut the kitchen door or else the cat will come inside and drink all milk. पूरी तरह से डोर बंद करो किचन का, नहीं तो कैट आएगी और पूरा मिल्क जो है पी जाएगी. तो फुली शट मतलब पूरी तरह से बंद. फाइंड द राइट सेंटेंस. रीड द पेयर्स ऑफ सेंटेंसेस बिलो. फिल इन द ब्लैंक्स इन द सेकेंड सेंटेंस विद द अपोजिट ऑफ द वर्ड इन रेड. द बॉय इज रनिंग वेरी फास्ट. फास्ट का अपोजिट क्या होता है? यस, व्हाट इज द अपोजिट ऑफ फास्ट? द बॉय इज वॉकिंग वेरी स्लो. द अपोजिट ऑफ फास्ट इज स्लो. सो द आंसर इज द बॉय इज वॉकिंग वेरी स्लो. तो यहाँ पे रेड कलर में जो वर्ड लिखा है उसका अपोजिट वर्ड आपको ढूंढना है. सेकेंड सेंटेंस इज द क्लोन इज वेरी हैप्पी. तो what is the opposite word of happy? Sad. Yes, you are right. The clone is very sad. The girl is walking on a loose rope. The opposite of the loose is tight. The girl is walking on a tight rope. T-I-G-H-T, tight. Loose, tight. Change from singular to plural by adding es, i-e-s and v-e-s. ये हमने पहले भी पीछे वाले लेसन्स में देखा था. फॉर एग्जाम्पल बफेलो, बफेलोज. तो यहाँ पे ईएस ऐड हो गया है. हीरो, हीरोज. पोटैटो, पोटैटोज. तो इन वर्ड्स में ईएस ऐड होके ये तीनों वर्ड्स जो है प्लूरल बन रहे हैं. तो इनको प्लूरल बनाने के लिए हमें क्या ऐड करना पड़ रहा है? ओ के बाद ईएस. इसी तरह से हीरो में हीरोज, ओ के बाद फिर से ई एस. पोटैटो में पोटैटोज, ओ के बाद ई एस. नाउ नेक्स्ट वन बेबी. बेबी का वाई जो है वो उसको हटा के हमने क्या लिखा है? आई ई एस. बेबी, बेबीज. तो बेबी सिंगुलर वर्ड, बेबीज इज प्लूरल वर्ड. इस तरह से फ्लाई का फ्लाइज एंड लेडी का लेडीज. तो इसमें आपको दिखाई दे रहा होगा कि y हटा के हम उसकी जगह क्या लिख रहे हैं? आई ई एस. नाउ नाइफ, नाइव्स.
तो यहाँ पे एफ ई हटा के हमने क्या लिखा है, वी ई एस। तो इसी तरह से उल्फ का क्या बनेगा, डब्ल्यू ओ एल वी ई एस। तो इसी तरह से लोफ का लोव्स। नाउ फन टाइम, कैन यू क्रॉल लाइक अ बेबी, क्रॉल क्रॉल क्रॉल। तो जब आप बेबी थे तब आपको चलना नहीं आता था, तब आप क्रॉलिंग करते थे। कैन यू हॉप लाइक अ ग्रास हॉपर, हॉप हॉप हॉप। इस नाम का गेम भी है हॉप स्कॉच, जिसे हम स्टैपू भी बुलाते हैं। कैन यू झूम लाइक एन एरोप्लेन, झूम झूम झूम। आई होप यू एंजॉय दिस पोएम। थैंक फॉर वॉचिंग।